हेलो फ्रेंड, हेल्थी टिप्स में आप सभी का स्वागत है। यदि आप भी सूखी खांसी से परेशान हैं तो आज मैं आप सभी को इनको दूर करने वाले घरेलू नुस्खे बताऊंगा। यदि आप भी सूखी खांसी के घरेलू नुस्खे जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिए। बदलता मौसम अपने साथ कई तरह की बीमारियां सौगात में लाता है। जैसे जैसे मौसम बदलता है वैसे वैसे वायरल फीवर, खांसी, जुकाम, सिर दर्द की समस्या जोर पकड़ लेती है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर हैं उन्हें यह परेशानी ज़्यादा होती है। दवा करने पर सर्दी और बुखार से निजात मिल जाती है, लेकिन खांसी कई दिनों तक पीछा नहीं छोड़ती। ज़्यादातर लोग सूखी खांसी से परेशान रहते हैं, जिसकी वजह से वो खांसते खांसते रहते हैं और गला सूख जाता है और सीने में दर्द होने लगता है। कई बार खांसते खांसते गले में घाव भी हो जाते हैं। आप भी बदलते मौसम में होने वाली सूखी खांसी से परेशान हैं तो हम आपको कुछ आयुर्वेदिक असरदार नुस्खे के बारे में बताते हैं, जिन्हें अपनाकर आप जल्दी ही सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। नंबर 1, सूखी खांसी से यदि आप परेशान हैं तो अनार के छिलके का प्रयोग शहद के साथ करें। सबसे पहले अनार के छिलकों को 2-3 दिन तक धूप में सुखाएं। जब छिलकों की सारी नमी चली जाए तो उसे शहद से भरे जार में डाल दें। जब आपको सूखी खांसी सताए तब शहद में भिगे हुए अनार के छिलके को मुंह में रखकर चूसे। याद रखें, छिलके को निगलना नहीं है, आपको खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। नंबर 2, अगर आपको बार बार सूखी खांसी परेशान कर रही है तो आप घर में आयुर्वेदिक कैंडी बनाएं और इसका सेवन करें। कैंडी बनाने के लिए अदरक, सौंफ, पुदीने के ताज़ा पत्ते लें और उन्हें बारीक पीस कर पेस्ट बना लें। इसके अलावा थोड़ा सा मिश्री का पाउडर बना लें। इस पेस्ट की छोटी छोटी गोलियां बनाएं और इसमें ऊपर से मिश्री का पाउडर कोट करें। इन गोलियों को थोड़ी देर सूखने दें और किसी जार में स्टोर कर दें। जब भी आपको सूखी खांसी परेशान करे तो इस गोलियों का सेवन करें, खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। नंबर 3, रात को सूखी खांसी बेहद परेशान करती है तो मुलेठी, सौंफ और मिश्री का चूर्ण बना लें। मुलेठी, सौंफ और मिश्री को बराबर मात्रा में लेकर बारीक पाउडर बनाएं। इस चूर्ण को रोज रात को सोने से पहले शुद्ध शहद के साथ खाएं, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। नंबर 4, सूखी खांसी में पुदीने के पत्ते बेहद असरदार होते हैं। यदि आप बिना दर्द के खांसी का अनुभव कर रहे हैं तो आप कुछ पुदीने के पत्ते लेकर उन्हें मुंह में रखें। याद रखें कि यह पत्ता सिर्फ चूसने हैं, चबाने नहीं हैं। इससे आपकी खांसी में आराम हो जाएगा। नंबर 5, पीपल की गांठ को भी सूखी खांसी में लाभकारी माना गया है। यह एक आजमाया हुआ नुस्खा है जिससे सूखी खांसी को ठीक करने में मदद मिलती है। इसके लिए एक पीपल की गांठ को पीस लें और उसे 1 चम्मच शहद में मिलाकर खा लें। रोजाना ऐसा करें। ऐसा करने से कुछ ही दिन में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। नंबर 6, अदरक से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसके लिए अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें एक चुटकी से नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें। 5 मिनट तक उसे मुंह में रखें और फिर कुल्ला कर लें। आपकी खांसी में जरूर आराम मिलेगा। नंबर 7, मुलेठी की चाय पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए 2 बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और मग में उबलता हुआ पानी डालें। 10 से 15 मिनट तक भाप लगने दें। दिन में 2 बार अवश्य करें, इससे आपको सूखी खांसी में आराम अवश्य मिलेगा। नंबर 8, हल्दी वाला दूध पीने से भी खांसी में आराम मिलता है। इसके लिए 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रोजाना पिएं। इसके बाद भाप लेने से भी काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके लिए गर्म पानी लें और अपने सिर पर एक तौलिया डालकर गर्म पानी के ऊपर मुँह लेकर भाप लें। इससे खांसी में आपको आराम मिलेगा। नंबर 9, काली मिर्च और शहद के मिश्रण से भी सूखी खांसी दूर होती है। 4 से 5 कलियां मिर्च पीस कर शहद में मिलाकर खा लें। हफ्ते में रोजाना ऐसे करें, कुछ दिनों में आराम जरूर नजर आएगा।
ऊपर बताए गए उपाय और नुस्खे आपकी जानकारी के लिए हैं। कोई भी उपाय और दवा प्रयोग करने से पहले आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह जरूर लें और उपचार का तरीका विस्तार में जानें। दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी ये हेल्थी टिप्स पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारा यूट्यूब चैनल पीजी सक्सेस मोटिवेशन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आप सभी के लिए नई नई वीडियो लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।